अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। कैसे हैं आप सब लोग। आज एक सैड न्यूज़ है। सैड न्यूज़ ये कि बकरी ने 3 बच्चे दिए हैं और डेड। बहरहाल अल्लाह का शुक्र है, हर हाल में शुक्र करना चाहिए। तो उसकी वजह यह है कि बकरी थोड़ी सी वीक थी, और दूसरा ये कि बकरी बहुत पुरानी है, तो जिसकी वजह से वो बच्चों को मतलब है उस तरह से मतलब डाइजेस्ट नहीं कर सकी, जिसकी वजह से उसके बच्चे जो पेट में ही डेड हो गए। तो बहरहाल ये चीज़ें लगी रहती हैं, कोई घबराने की बात नहीं है। सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, ठीक है जी। तो चलें वीडियो दिखाता हूँ आपको। बाकी अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहें, ठीक है जी। और चलें शुरू करते हैं।